वो समय जब हमारा नाक बंद, गले में दर्द और छाती जकड़ी होती है तो हम बिना सोचे समझे विक्स वेपोरब लगाने लगते हैं। लेकिन अगली बार अमृत धारा ट्राई करें। ये आयुर्वेदिक दवाई बनी है पुदीना सत्व, कपूर, अजवाइन, लो भसम, लौंग के तेल और नीलगिरी के तेल से। एक पुराना फॉर्मूला जो सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी सभी प्रॉब्लम्स को अकेले ही निपटा सकता है। आपको बस इसके 2 से 3 ड्रॉप लेके नाक के बाहर, गले पे और छाती पे मलने हैं। आप अमृत धारा के कुछ ड्रॉप्स उबलते पानी में डाल के स्टीम भी ले सकते हैं। इसी अमृत धारा को पानी में मिलाकर आप गरारे भी कर सकते हैं। जहां विक्स वेपोरब में आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंस और पेट्रोलियम डिराइव्ड इंग्रेडिएंट्स हैं, अमृत धारा ना सिर्फ 100% नेचुरल है बल्कि कहीं ज्यादा स्ट्रॉन्ग है।